तो नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल सुरेश PB08 में आपका स्वागत है। आज हम आपको अपनी वीडियो में लाइव मोशन इंजन के बारे में आपको दिखाने जाएंगे, जिसके मतलब आपको सारा सिस्टम जो है पिस्टन वगैरह कैसे चलता है, कैसे मूव गियर गरारियाँ वगैरह करती हैं, वो आपको सब लाइव दिखाई देगा इस वीडियो में। तो मिलते हैं हम वीडियो के लास्ट में। This is wild.